अगर आपका माइक्रोवेव ओवन चलता तो है मगर खाना गर्म नहीं करता, तो आपने करना ये है कि पीछे से प्लग उतार के अपने माइक्रोवेव ओवन को खोलें। ट्रांसफार्मर एक नज़र आएगा आपको, ट्रांसफार्मर के साथ एक लंबी सी डब्बी होगी। इस डब्बी को खोलें, इसके अंदर फ्यूज़ होगा। फ्यूज़ को चेक करें, अगर ये जल चुका है तो आप इसकी जगह नया फ्यूज़ लगाएं या बारीक सी तार लगा दें, तो इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। अगर फिर भी मसला हल नहीं होता तो फिर आपने माइक्रोवेव ओवन के डायोड और कैपेसिटर को भी चेक करना है।